वेलकम टू हेमंगे एंटरप्राइज। दोस्तों, लॉयड का आज एलईडी टीवी आया है जिसका मॉडल नंबर है L39FN2। दोस्तों, इसमें आवाज़ आ रही है लेकिन चित्र नहीं देख रहा। तो चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों, हमने मदरबोर्ड ओपन कर लिया है और चलिए चेक करते हैं कि मेन सप्लाई मिल रहा है कि नहीं। जैसे कि ये मैंने मीटर चालू कर दिया है और 200 वोल्ट डीसी रेंज पे रख दिया है और ये मेन 12 वोल्ट की लाइन पे मैंने प्रोब लगाया। आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ 11.8 यानी कि 12 वोल्ट सही मिल रहे हैं। यानी कि हमारा मेन सप्लाई जो बोर्ड को चलाने के लिए चाहिए, प्राइमरी सप्लाई चाहिए, वो मिल रहा है। चलिए बोर्ड के दूसरे वोल्टेज बन रहे हैं कि नहीं वो भी देख लेते हैं। देख सकते हैं आप दोस्तों, 5 वोल्ट की लाइन पे मैंने ये मीटर का प्रोब रखा और ये भी 4.9 यानी कि 5 वोल्ट पूरे बन रहे हैं। यानी कि 12 वोल्ट और 5 वोल्ट सही बन रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं 1.1 वाली लाइन पे कितने वोल्ट मिल रहे हैं। और आप देख सकते हैं ये 0.9 यानी कि यहाँ भी 1.1 वोल्ट मिल रहे हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैंने 2 वोल्ट की रेंज पे मीटर सेट किया तो 1.1 वोल्ट अब शो कर रहा है। यानी कि यहाँ 12 वोल्ट, 5 वोल्ट और 1.1 वोल्ट की लाइन क्लियर है। चलिए देखते हैं दोस्तों बैकलाइट का सप्लाई कितना मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे 45 वोल्ट मिल रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें इस मॉडल में यहाँ पे 70 वोल्ट आने चाहिए, 70, लेकिन यहाँ पे 45 वोल्ट ही बन रहे हैं। यानी कि यहाँ इस इन्वर्टर बोर्ड में प्रॉब्लम है। जो जितने सप्लाई चाहिए 70 वोल्ट वो पूरे नहीं निकाल रहा। तो चलिए इस जगह पे हम एक्सटर्नल इन्वर्टर बोर्ड लगाते चेक करते हैं प्रॉपर सप्लाई मिलता है कि नहीं, फिर आगे आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, मैंने एक्सटर्नल इन्वर्टर बोर्ड लगा दिया है और यहाँ पे 70 वोल्ट पूरे बन गए हैं अपने। लेकिन दोस्तों एक्सटर्नल इन्वर्टर बोर्ड लगाने के बाद भी अपना बैकलाइट चालू नहीं हो रहा, क्योंकि इसका इंटरनल जो एलईडी स्ट्रिप है उसमें अभी प्रॉब्लम है। तो उसको ओपन करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, कौन सी एलईडी स्ट्रिप में प्रॉब्लम है। तो चलिए पूरा निकाल के दिखाते हैं आपको। दोस्तों ये जो पैनल निकालने का काम है बहुत ही सेंसिटिव होता है और ये बहुत ही सावधानी पूर्वक करना रहता है। अगर पैनल निकालते समय थोड़ी सी भी गलती हो गई तो पूरा पैनल ब्रेक हो सकता है। दोस्तों जो पैनल होता है नीचे से ग्लू से चिपका रहता है, तो हमें सावधानी पूर्वक पहले ग्लू को हटाना पड़ता है, उसके बाद पैनल उठाने का रहता है। अगर ज़बरदस्ती पैनल को हमने उठाया तो पैनल ब्रेक होने का खतरा रहता है। तो ध्यान रखिए पैनल का काम करते समय कि एक बार कंफर्म कर लीजिए कि नीचे ग्लू से चिपका तो नहीं है। इसके लिए आप किसी वाइट फिल्म का यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई विजिटिंग कार्ड हो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। इससे अंदर को पीछे घुमा सकते हो ताकि जो ग्लू है वो एकदम उखड़ जाए और डिस्प्ले आसानी से ऊपर उठ सके। एक बार ये कंफर्म होने के बाद आप एलईडी उठा सकते हो।
दोस्तों ये काम बहुत ही सेंसिटिव है, इसको बहुत ही ज़्यादा ध्यानपूर्वक करने वाला काम है। अगर थोड़ी सी भी गलती यहाँ पे होती है तो पूरा पैनल डैमेज हो सकता है। दोस्तों बैकलाइट चेक करने के लिए हमने बैकलाइट टेस्टर ले लिया है और चलिए इसका सबसे पहले बैकलाइट स्ट्रिप का वायरिंग है उसको डिस्कनेक्ट करते हैं ताकि हम इंडिविजुअल बैकलाइट स्ट्रिप को चेक कर सकें। तो आप देख पा रहे हैं जैसे कि ये 3 बैकलाइट है और मैंने वायर डिस्कनेक्ट कर लिए हैं और ये हम चेक करने चलते हैं। ये मैंने हमारा बैकलाइट टेस्टर का सप्लाई दिया और ये चालू हो गया हमारा बैकलाइट टेस्टर। और जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने पहले नंबर की स्ट्रिप पे सप्लाई दिया। आप देख पा रहे हो दोस्तों कुछ भी ग्लो नहीं हो रही। ये दूसरे नंबर की बैकलाइट स्ट्रिप है जो बिल्कुल ही जल रही है, एकदम सही है। और ये तीसरे नंबर की स्ट्रिप है, ये भी सही, सभी एलईडियाँ जल रही है, यानी कि ये भी सही है। तो दोस्तों बैकलाइट टेस्टर से चेक करने पर हमें पहली एलईडी स्ट्रिप में फॉल्ट नज़र आ रहा है जो कि नहीं जल रही। बाकी की दूसरी और तीसरी की 8 एलईडी पूरी सही तरीके से जल रही। चलिए इंडिविजुअल एलईडी चेक करते हैं। और ये पहली चेक कर ली और ये दूसरी भी चालू है, ये तीसरी भी एलईडी चालू है। देख सकते हैं दोस्तों 3 एलईडी हो गई और ये चौथी एलईडी, 5वीं एलईडी, 6 एलईडी, 7वीं एलईडी। तो दोस्तों देख पा रहे हो आप कि 6 एलईडी सही ग्लो कर रही है, लेकिन ये 7वें नंबर की एलईडी चालू नहीं हो रही। तो आप देख पा रहे हो ये 7वें नंबर की एलईडी ख़राब हो चुकी है और ये 8वें नंबर की एलईडी भी चालू है। तो दोस्तों आपने देखा कि ये 7वें नंबर की एलईडी यहाँ फॉल्ट में है, यानी ये दोनों ही बैकलाइट सही है, ये पहले नंबर की एलईडी ख़राब है। तो हम चाहे तो दोस्तों ये एक 7वें नंबर की एलईडी को रिप्लेस करके पूरा सेट ओके कर सकते हैं, लेकिन इसमें दोस्तों दिक्कत ये है कि पर ये फॉल्ट रिपीट आने का चांस रहता है, तो पूरा ही हम रिप्लेस कर देंगे। तो पुरानी सारी बैकलाइट रिमूव करते हैं और मार्केट से नई लेके आते हैं, इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों हमारा ये वर्किंग टेबल है, नई एलईडी हम लेके आ गए हैं दोस्तों और ये यहाँ इंस्टॉल कर दिया है। और इंस्टॉल करने से पहले हमें टेस्ट कर लेंगे कि कैसा सही चल रही है कि नहीं। अगर कुछ दिक्कत हो रही तो फिर से हमें निकालना पड़ेगा। दोस्तों हमने इंस्टॉल करके सारी वायरिंग कर दी है और चलो चेक करके देखते हैं। और ये मैंने स्विच ऑन किया, ये चालू होकर बंद इसलिए हो रहा है कि मैंने इसको सीरीज़ में लगाया है दोस्तों। चलो इसको पैरेलल में करके देखते हैं। और ये आप देख सकते हैं जैसे कि तीनों स्ट्रिप सही से जल रही है, 24 की 24 एलईडी सही तरह से ग्लो कर रही है। तो ये हमारा बैकलाइट का टेस्ट ओके है। अब हम इसे इंस्टॉल करके देखते हैं। ये पूरा हमने वाइट पेपर लगा दिया है और जैसी कंपनी की फिटिंग थी वैसे ही हम उसको फिर से इंस्टॉल कर देते हैं, जैसे कि आप देख रहे हो।
हमने टीवी फिट कर लिया है और ये चालू करके दिखाते हैं। और ये देख सकते हैं लॉयड का लोगो आ गया है और ये टीवी अपना चालू भी हो गया है। साइड में है डबल पावर, रख के कपड़े न्यू पे 62%। आज तो मैं नहीं छोड़ूंगा। वीकेंड है, उसको मैं भी नहीं छोड़ूंगी। स्विगी वीकेंड पर डिस्काउंट इतने जबरदस्त, यानी छोड़ना नहीं है। ऑर्डर अबाउट ₹249 on Swiggy weekend and get flat ₹125 off. आयुर्वेदिक हर्ब्स और अरोमा ऑयल का साइंटिफिक मिश्रण टेंशन और जुकाम वाले सरदर्द पे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हेमांगी एंटरप्राइज। थैंक्स फॉर वॉचिंग।